आ मन बैठ जरा श्री राम जी के चरणों में, राम जी के चरणों में, प्रभु जी के चरणों में। आ मन बैठ जरा श्री राम जी के चरणों में। सुबह से शाम हुई जिंदगी तमाम हुई, थोड़ा सा तू समय तो लगा श्री राम जी के चरणों में। आ मन बैठ जरा श्री राम जी के चरणों में, राम जी के चरणों में, प्रभु जी के चरणों में। काम और क्रोध तेरा कुछ न बिगाड़ पाएगा, नाम वाली जोत तो जगा श्री राम जी के चरणों में। आ मन बैठ जरा श्री राम जी के चरणों में। आ मन बैठ जरा श्री प्रभु जी के चरणों में। पाप और पुण्य तेरे राम जी को अर्पण कर, पाप और पुण्य तेरे राम जी को अर्पण कर। थोड़ा सा तू समय तो लगा श्री राम जी के चरणों में, थोड़ा सा तू ध्यान तो लगा श्री राम जी के चरणों में। भाई और बंधु तेरे काम नहीं आएंगे, थोड़ी सी तू प्रीत तो लगा श्री राम जी के चरणों में। आ मन बैठ जरा श्री राम जी के चरणों में। झूठे सारे रिश्ते हैं, झूठे सारे नाते हैं, सच्चा एक रिश्ता है श्री राम जी के चरणों में। आ मन बैठ जरा श्री राम जी के चरणों में। भगत विभीषण हो गए क्षण को तो गंभीर, गदगद उनकी गिरा थी नैनों में था नीर। बोले प्रत्यक्ष आज देखी महिमा मैंने सतसंगत की, सत्संगत क्षण भर में धोती श्यामलता जीवन रंगत की। जग के सब लाभ पराजित है सत्संग वाले लाभों से, स्वर्गादि तुच्छ है तुलने पर सत्संग सुख के बाटों से। तुम नहीं फिर मिले हैं रामदास जग गए भाग सोते के हैं, इस समय जन जन्मांतर के जब सब पुण्य इकट्ठे प्रगटे हैं। अच्छा अब जिस कारण आए उस सेवा में जाओ भाई, हे मात अशोक वाटिका में सुध उनकी ले आओ भाई। यो तो कुछ गुप्त सेविकाएं इस सेवक ने भी रखी है, रहकर अशोक वन में भी वे मेरी निगाह में रहती है। लंका नगरी में भी सीता मिथिलापुर ही की सीता है, श्री रामचंद्र चंद्रानन की ज्योतिर्मय स्वच्छ चंद्रिका है। वे माता है तुम भ्राता हो, दोनों का तुच्छ दास हूँ मैं। निर्भय विचरो लंकापुर में, छाया की तरह साथ हूँ मैं। तेरी जय हो जय हो जय हो बजरंग, निर्भय हो जाओ। युद्ध जीत जा शत्रु जीत जा, काल जीत जा काम जीत जा। आगे बढ़कर सन्मुख आकर जमकर जयकार जाहो जाहो। तेरी जय हो पवन कुमार, वारी जाऊं बजरंगी। है रखवाले जग रखवाले, उजियाले बल वाले बुद्धि वाले। तेरी जय हो पवन कुमार, जय हो बजरंगी। पग पर जाए ने पग पग पर जय ने दिया इनका हर्ष महान, तभी चले अंजनी तने कह जय कृपा निदान। उत्साही वही आदर्श वही चिंतन वही सीता का था, अनुराग वही अभिलाष वही वह ही स्वरूप छोटा सा था। पहुँचे अशोक वन में जब यह तो दर्शय विचित्र उपस्थित था, कहने को वह अशोक था पर सर्वत्र शोक ही शोक उच्छादित था। सुनसान विपिन की कुटिया में कुछ रजनीचरी उपस्थित थी, बाहर पत्थर पर प्रतिमा सी द्विदयी ध्यान अवस्थित थी, पृथ्वी की ओर देखती थी। टकटकी लगाए बैठी थी, मटियाले बड़ी बड़ी अलके मुखड़े के ऊपर बिखरी थी। सब अंग विरह के झुलसन में हो रहे सूख कर कांटा है। थी ऐसी क्षीणकाय मानो हड्डी चमड़ी का ढांचा है। आंखों में राम रम रहे थे, विश्वास हृदय में गहरा था। यद्यपि सब और शोकों के राक्षसियों का भी पहरा था। इतने संकट होने पर भी सतबल पर अपने जीवित थी। था चारों ओर धुआं फिर भी वे अग्निशिखा सी दीपित थी नहीं वियोगिनी योगिनी थी। योद गोदी में माँ वसुंधरा की, आकाश देव की छाया में रक्षा थी पवन देवता की।
रामदूत ने दूर से समझी सारी बात, कुंडल फेंके जिन्होंने ये वही मात। रघुवर में लीन प्राण इनके, रघुवर इनके प्राणों में है, इसलिए कष्ट सहकर भी ये अब तक जीवित है असुरों में। नारी की सुंदरता पति है, पति सेवा से ही वंचित है, इस कारण सुंदर होकर भी शोकातुर धूलि धूसरित है। संसार राम सीता तक को जब इतने कष्ट देता है, तब मध्यम जीवों की तो इस जग में गिनती ही क्या है। चरणों में जब ही लौट जाऊं जी तो मेरा ये करता है, घबरा जाए माता न कही ये संशय रे रे उठता है। अच्छा मन ही मन परिणाम शुभ दिन हो सन्मुख आया, बड़ भागी है ये रामदूत माँ का दर्शन तो पाया। पत्ते खड़के उसी क्षण गगन हुआ कुछ लाल, दिखलाई दी दूर से जलती हुई मसाल। समझ लिया आ रहा है इसी ओर दसमात, मंदोदरी आदि कई सुंदरियां हैं साथ। सोचा थोड़ी सी रात रही ये अवसर तो पूजा का है, रावण इस समय आ रहा क्या रहस्य कारण क्या है। राक्षस भी है माता भी है, छुप कर देखूं क्या होता है, सब भेद जानकर ही प्रगटूं इस अवसर ये भी अच्छा है। यद्यपि माँ की दशा से व्याकुल थे हनुमंत, फिर भी वृक्ष अशोक में छुपे रहे बुद्धिमंत। दस्कंदर आया इधर बोल उठाकर जोर, कृपा दृष्टि से देख ले सीते मेरी ओर। ये सुनते ही सिया के लगी हृदय में चोट, बोली नीच दृष्टि से कर तिनके की ओट। बोली नीची दृष्टि से कर तिनके की ओट, कांक्षा थी कृपा दृष्टि की तो वैसे धनवा तोड़ा होता, बल था तो उसी स्वयंवर में मुझसे नाता जोड़ा होता। तू योद्धा नहीं चोरटा है, हर लाया है अबला को, छल बल अब भी दिखलाता है, समझता ही नहीं सत्यता को। वह बोला छल बल नहीं नहीं और कुछ ध्यान, दस्कंदर तो चाहता है दया।